हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल फैबुलस। और मेरा नाम है मोही और आज का व्लॉग है। टाइटल देख के समझ गए होंगे आप लोग। हैप्पी न्यू ईयर टू एवरीवन, ईच एंड एवरीवन। और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि फर्स्ट टाइम दुबई में न्यू ईयर मना रहा हूँ और बहुत ज़्यादा हैपनिंग होता है यहाँ पर। साथ ही साथ बोलते हैं ना कि अगर नए साल की शुरुआत अगर अच्छी जगह शुरू करो, अच्छे तरीके से शुरू करो तो पूरा साल अच्छा जाता है। तो समथिंग लाइक दैट। और एक चीज़ बोलना चाहता हूँ कि अगर लास्ट ईयर में अगर कुछ भी ख़राब एक्सपीरियंसेस है, बैड एक्सपीरियंसेस है, बैड हैबिट्स है, तो वो सारी चीज़ों को जाने दो। मेक योर न्यू लाइफ, न्यू जर्नी, न्यू ईयर बेटर देन लास्ट ईयर। नए नए हैबिट्स अपने स्टार्ट करो, नई नई चीज़ें अपने स्टार्ट करो। दैट्स इट गाइस। और एक चीज़ मैं एक बात बोलना चाहता हूँ कि आई एम रियली सॉरी अगर ये वीडियो लेट अपलोड हो रही है तो प्लीज़ माफ़ कर देना भाई। और एक बात, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट्स करो, हर एक चीज़ के ऊपर कमेंट्स करो। मुझे मालूम होता है कमेंट्स में सारे पढ़ता हूँ, प्लीज़ कमेंट्स करो। और एक चीज़ जो है ये बोलना था कि जितना होता था शेयर करो, सब्सक्राइब करो। गाइस एज यू कैन सी पूरी रोड राइट नाउ बंद है और मैं यहाँ पर मेन दुबई के रोड पे हूँ और सारे के सारे रोड्स क्लोज है राइट नाउ बिकॉज ऑफ न्यू ईयर के लिए सारे रोड क्लोज है। एक्चुअली अभी 11:30 हो रहे हैं, थोड़ी देर में स्टार्ट होने वाला है एट 12। इधर व्यू अरे इन लोगों को अच्छा है। देखो आगे फ्री में देख लो, पूरा साल भर का जो रेंट दिए ना पूरे साल के एंड में निकल रहा है। तो जितने भी बिल्डिंग से सामने वाले मोर देन 4000 ऑफ पुलिस। ख़ास तौर से आज के दिन 4000 के ऊपर पुलिस वालों को रखा गया फॉर द अरेंजमेंट एंड ऑल फॉर द सिक्योरिटी पर्पस।
8 and 9. 8, 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1. That's it, guys. Enjoy a lot Dubai New Year. I hope you guys also enjoyed a lot the Burj Khalifa, and hope you guys like the video. That's it, guys. Like karo, share karo, subscribe karo, and more videos are going to come. Stay tuned. मैं तो बहुत थक चुका हूँ और बहुत मज़ा आया. It was a awesome experience about New Year. Thank you for watching. Bye bye.